أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء صادقين صدق الله العظيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ربي زدني علما اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم سورة بقرة کی تفسیر کے ضمن میں ہم آیہ نمبر 31 تک پہنچے ہیں جسم اللہ تعالیٰ کا ارشاد پاک ہے اور اللہ نے آدم کو سب چیزوں کے نام سکھا دیے پھر ان چیزوں کو فرشتوں پر پیش کر کے فرمایا اگر تم سچے ہو تو مجھے ان چیزوں کے نام بتاؤ اب اس آیہ مبارکہ میں بعض الفاظ ایسے بھی ہیں جو آپ اردو میں استعمال کرتے ہیں یا عربی سے بہت کلوز ہیں وعلم سکھائے کس کو آدم کو الاسماء چیزوں کے نام اس میں ال کے اضافے کے ساتھ ہے یہ بڑا ضروری ہے ال کا اضافہ یعنی کہ خاصیت کے لیے اٹس این آرٹیکل کلہا سارے کے سارے سارے کے سارے ثم پھر عرضہم اس کے بعد عرض کی یعنی فرمایا اردو میں بھی ہوتا ہے نا عرض کریں عرضہم ایک بھائی نے سوال کیا تھا کہ ہم عربی میں جب قرآن کی تلاوت جب ہم کرتے ہیں تو وہ عربی زبان میں ہے تو ہم ذات کو ذات اردو والا پڑھیں یا داد پڑھیں تو دیکھیں نا جب آپ کوئی چیز اردو میں کہیں گے تو ذات کہیں گے اور عربی میں کہیں گے تو داد کہیں گے چونکہ قرآن عربی میں ہے تو اسے عربی طرز پر پڑھا جائے گا تو غیر المغضوب نہیں پڑھیں گے غیر المغضوب علیہم ولا الضالین اسی طرح ثم عرضهم على الملائکہ ملائکہ سے بھی آپ واقف ہیں فرشتوں کو کہتے ہیں عربی میں فقال ہاں ان سے کہا پھر کہا کیا کہا انبئونی اچھا تو مجھے بتاؤ یہ نبأ نبی اسی سے نکلا ہے انبئونی بِأَسْمَائِ پھر آ گیا نا لفظ بِأَسْمَائِ پہلے بھی آیا تھا نا آدم الاسماء عربی زبان میں نا نام کو بھی اسم کہتے ہیں ایک گرامیٹیکل ورڈ آتا ہے نا اسم اس کی الگ معنی ہوتے ہیں نام کو بھی نا ما اسمک تیرا نام کیا ہے آپ کا نام کیا ہے تمہارا نام کیا ہے اسم نام کو کہتے ہیں بہرحال اردو میں بھی اگر آپ فصیح اردو میں بات کریں تو اسم نام کے لیے استعمال ہوتا ہے ہاؤلائی یہ چیزیں ان کنتم اگر تم واقعی کیا ہو صادقین سچ بولنے والوں میں سے ہو صدق سے نکلا ہے نا صدق سے اردو میں بھی استعمال ہوتا ہے گاڑی اردو ہے سچ استعمال ہوتا ہے ویسے اردو میں سچے ہو تو بہرحال کہنے کا مقصد تھا ابھی جو میں نے بات کی ہے کہ آپ کو تھوڑی عربی لغت سے بھی ذرا وہ الفاظ جو اردو کے قریب ہیں ان سے اگر آپ جو ہے متعارف ہو جائیں تو قرآن کریم کے سمجھنے میں انشاءاللہ تعالی آسانی ہو جائے گی اور پھر انشاءاللہ تعالی جب آپ قرآن کریم کی تلاوت کریں گے تو پھر آپ کو الفاظ آہستہ آہستہ سمجھ میں آنے شروع ہو جائیں گے اب آتے ہیں تفسیر کی طرف کہ اللہ تعالی نے فرمایا اور اللہ نے آدم کو سب چیزوں کے نام سکھا دیے پھر ان چیزوں کو فرشتوں پر پیش کر کے فرمایا اگر تم سچے ہو تو مجھے ان کے نام بتاؤ تو اعراب القرآن و بیانہ کتاب کا نام ہے اعراب القرآن و بیانہ محی الدین درویش نے لکھا ہے اس میں ان کی رائے ہے
इसके जिल्द नंबर 180 पर। वो कहते हैं कि आदम इस्माइल है और ये अजमी लफ्ज है, जैसा कि आदरा या आबर या आदर, ये आजर आदर आबिर इस तरह जो है ना अजमी लफ्ज है जो अरबी हो गया, और ये इल्मियत और अजमा की वजह से गैर मुनसरफ है। और जिन लोगों ने ये कहा कि ये गंदमगू रंग से मुश्तक है, यानी कि लफ्ज़ आदम का इसे मुराद है कि गंदमगू रंग यानी कम रंगत वाला, या जिन्होंने कहा कि अरबी में एक लफ्ज़ इस्तेमाल होता है अदीमुल अर्द यानी ज़मीन की सतह, इससे ये लफ्ज़ आदम निकला है, तो ये कहते हैं मुहीउद्दीन दरवेश कि उनका ये कौल सही नहीं है, क्योंकि इश्तिकाक जो रूट वर्ड होता है ना, मादा इश्तिकाक जिसे कहते हैं कि एक वर्ड से जो दूसरा वर्ड निकलता है तो उसे मादा इश्तिकाक कहते हैं। वो कहते हैं इश्तिकाक अरबी ज़बान का खासा है, अजमी लफ्ज़ का मादा इश्तिकाक अरबी लफ्ज़ कैसे हो सकते हैं। बहरहाल वो कहते हैं कि हर ज़बान में एक रूट वर्ड होता है, वो रूट वर्ड उसी ज़बान में से निकलना चाहिए, गैर ज़बान में से रूट वर्ड निकल के आपकी ज़बान में कैसे आ गया, वो ये कहते हैं। बहरहाल इसी तरह हाफिज़ जलालुद्दीन सुयूती लिखते हैं कि इमाम फरियाबी, इमाम इबन साद, इमाम इबन जरीर, इमाम इबन अबी हातिम, इमाम हाकिम और इमाम बैहकी, इन तमाम हजरात ने हज़रत अब्दुल्ला इबन अब्बास से एक रिवायत नकल की है कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को आदम इसलिए कहा गया है कि इनको अदीम अर्द यानी ज़मीन की सतह से बनाया गया है, सुर्ख सफ़ेद और सियाह मिट्टी से। इसी तरह लोगों के रंग मुख्तलिफ हैं, बाज़ सुर्ख रंग के हैं, बाज़ सफ़ेद हैं, बाज़ सियाह हैं, बाज़ इनकी आमेजिश है, पाक और नजिस का भी एक माना इसमें इतलाक होता है। बहरहाल इस कौल को इन तमाम आइम्मा ने नकल किया, फिर इमाम सुयूती रहमतुल्लाह अलैह ने अद-दुर्र मंसूर जिल्द नंबर 149 पर भी इसको जमा किया। इसी तरह इमाम अब्द इबन हुमैद, आप हज़रत अब्दुल्ला इब्न अब्बास से आप एक रिवायत नकल करते हैं कि अल्लाह ताला ने आदम अलैहिस्सलाम को अदीम अर्द से पैदा किया यानी सुर्ख सफ़ेद और सियाह मिट्टी से, ये कौल भी इमाम सुयूती ने अद-दुर्र मंसूर में जमा किया है इसी जिल्द सफ़ा 49 पर। इसी तरह इमाम इबन साद, इमाम अबू याला, इमाम इबन मुर्दुया और इमाम बैहकी ने हज़रत अबू हुरैरा रदी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत किया है कि हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ताला ने आदम को मिट्टी से पैदा किया, फिर इनको कीचड़ यानी गीली मिट्टी कर दिया, फिर इसको छोड़ दिया हत्ता कि सियाह गारा हो गई, फिर अल्लाह ताला ने इससे आदम अलैहिस्सलाम का पुतला बनाया, उनकी सूरत बनाई, फिर उसको छोड़ दिया हत्ता कि वो खुश्क होकर बजने वाली मिट्टी की तरह हो गई। तो ये जो तमाम प्रोसेसेस इस हदीस में अब तक बयान हुए, इस पर मैं आपको बाज़ाब्ता एक दर्स दे चुका हूँ कि तख्लीक आदम अलैहिस्सलाम के 7 मराहिल, द 7 स्टेजेस ऑफ द क्रिएशन ऑफ आदम, और ये कुरान की आयात से साबित किया है कि कुरान करीम में आदम अलैहिस्सलाम के इस जसद खाकी की क्रिएशन के लिए 7 मुख्तलिफ अल्फाज, जो 7 मुख्तलिफ तरह की आयात में आए हैं, तो आदम अलैहिस्सलाम की तख्लीक में इतनी मुतफर्रिक आयात कैसे आ गईं, कहीं कहा कि कीचड़ से बनाया, कहीं कहा कि मिट्टी से बनाया, कहीं कहा कि बजने वाली खनकने वाली चीज़ से बनाया, तो ये क्या है ये, कहीं कहा पानी से बनाया। तो इसमें जो 7 स्टेजेस ऑफ क्रिएशन है, क्योंकि एक होता है ना आलम खल्क और एक होता है आलम अमर, आलम अमर में कुन फयकुन से फ़ौरन चीज़ें तख्लीक हो जाती है, एक आलम खल्क होता है जिसमें तदरीजन दर्जा बर दर्जा अल्लाह ताला तख्लीक फरमाता है, और यहीं पे फिर लोगों को मुगालता लग जाता है, वो कहते हैं जब वो कुन फयकून पे कादिर है तो फिर तदरीजन दर्जा बर दर्जा स्टेप बाय स्टेप क्यों क्रिएट किया। तो बहरहाल इसके ऊपर फिर बाज़ाब्ता मैंने आपको दर्स दिया है, आप वो सुन सकते हैं कि आदम अलैहिस्सलाम की क्रिएशन, फिर उसके अंदर साइंटिफिक जो केमिकल चेंजेस आई हैं, फिज़िकल चेंजेस आई हैं। सूरह फातिहा की तफसीर में भी मैंने आपसे इसको जिक्र किया, बाज़ाब्ता सूरह फातिहा की तफसीर बड़ी तफसील से मैंने की है, कोई 30-35 घंटे के दुरूस हैं सूरह फातिहा की तफसीर के ऊपर, आप चाहें तो वो भी सुन सकते हैं। बहरहाल इसलिए इख्तिसारन ये रिवायत को मैंने यहाँ पर छोड़ा ताकि आपको ये पॉइंट एक्सप्लेन कर दूँ। अब आगे चलते हैं कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान पाक कि इबलीस इस पुतले के पास से गुजरकर कहता था कि ये किसी अमर अजीम के लिए बनाया गया, बड़े काम के लिए बनाया गया, फिर अल्लाह ताला ने इस पुतले में अपनी पसंदीदा रूह फूंक दी। अब इससे अल्लाह ताला ने अपनी रूह फूंक दी, इससे क्या मतलब है, इस पर भी मैं आपको एक पूरा दर्स दे चुका हूँ, आप वो दर्स सुन सकते हैं। बहुत सारे लोगों को इसमें भी कन्फ्यूजन हो जाती है कि अपनी रूह फूंक दी से क्या मुराद है, तो उस पर भी तफसीर कुरान करीम की वो जो आया मुबारक है उसकी तफसीर दे चुका हूँ, आप वो सुन सकते हैं। तो एनी वे
कंटिन्यू करते हैं। इस रूह का असर सबसे पहले इनकी आंखों और नथनों में जाहिर हुआ, इनको छींक आई और अल्लाह ताला ने इनको अल्हम्दुलिल्लाह कहने का इल्का किया। तो ये पहली बात थी जो अल्लाह की तरफ से आदम अलैहिस्सलाम को इल्का की गई, वही की एक फॉर्म। उन्होंने अल्हम्दुलिल्लाह कहा और अल्लाह ने फरमाया यरहमकल्लाह, फिर अल्लाह ने फरमाया यानी अल्लाह तुझ पे रहम फरमाए, फिर अल्लाह ने फरमाया ए आदम इस जमात के पास जाओ और इनसे बात करो। देखो ये क्या कहते हैं, हज़रत आदम अलैहिस्सलाम इस जमात के पास गए, यानी फरिश्तों की जमात थी, और कहा अस्सलामु अलैकुम, उन्होंने कहा वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। फिर आदम अलैहिस्सलाम अल्लाह के पास गए, अल्लाह ने फरमाया, उन्होंने क्या कहा, हालांकि अल्लाह ताला तो खूब इल्म रखता है, सब जानता है, हज़रत आदम ने कहा कि ए मेरे रब मैंने उनको सलाम किया, उन्होंने कहा वालेकस्सलाम व रहमतुल्लाह। अल्लाह ताला ने फरमाया ए आदम ये तुम्हारा और तुम्हारी औलाद के सलाम करने का तरीक़ा है। तो इस रिवायत को कई मुहद्दिसीन ने, कई लोगों ने अपनी अपनी किताबों में जमा किया है, उलमा ने, जैसे मैंने आपसे पहले ज़िक्र किया, इमाम इबन साद तबक़ात में लाते हैं, इमाम अबू याला लाते हैं, इमाम इबन मुर्दुया लाते हैं, इमाम बैहक़ी लाते हैं। इमाम सुयूती ने इसको अपनी तफसीर अद्दुर्र मंसूर की जिल्द एक सफ़ा 48 पर जमा किया है। अच्छा, एक और रिवायत जिसे इमाम अहमद रिवायत करते हैं, इमाम बुखारी और इमाम मुस्लिम दोनों ने रिवायत किया, मुत्तफ़क़ुन अलैह हदीस है, ये भी दुर्र मंसूर में इमाम सुयूती जमा करते हैं जल्द एक सफ़ा 48 पर, कि हज़रत अबू हुरैरा रदी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह ताला ने जब आदम अलैहिस्सलाम को पैदा किया तो इनका तूल 60 ज़िरा था, यानी 30 गज़ अंग्रेज़ी में 30 yards, ठीक है, और फरमाया जाओ फरिश्तों की इस जमात को सलाम करो और सुनो वो क्या जवाब देते हैं, और यही तुम्हारा और तुम्हारी औलाद का सलाम होगा। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने जाकर अस्सलाम अलैकुम कहा तो फरिश्तों ने कहा अस्सलामु अलैका व रहमतुल्लाह, उन्होंने रहमतुल्लाह का लफ्ज़ ज़्यादा कहा। सो जो आदमी, जो शख्स भी आदम अलैहिस्सलाम की सूरत पर जन्नत में दाखिल होगा इसका तूल 60 ज़िरा होगा, फिर ये तूल बतदरीज कम होता रहा, यानी दुनिया में आकर, हत्ता कि अब इतना तूल रह गया, यानी ओवर द पीरियड ऑफ टाइम ह्यूमंस की जो हाइट थी वो कम होती रही, यहाँ तक कि हम इस हाइट पर पहुँच गए। तो दुर्र मंसूर में इसे जमा किया गया, इमाम अहमद की ने भी इसे जमा किया और मुत्तफ़क़ुन अलैह बुखारी और मुस्लिम की रिवायत है। अब आ जाएं इसके अगले टुकड़े पर, हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को तमाम अस्मा की तालीम का बयान। तो अगर ये सवाल किया जाए कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने इन चीज़ों के नाम अल्लाह की तालीम देने की वजह से बताए, अगर फ़रिश्तों को इन चीज़ों के नाम बता दिए जाते तो वो भी इन चीज़ों के नाम बता देते, तो इसका जवाब ये है कि अल्लाह ताला ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम का जो ख़मीर है वो मुख्तलिफ अज़ा और मुतज़ाद क़ुव्वतों को मिला कर बनाया था, इसी वजह से वो माकूलात, महसूसात, मुतखयलात और मोहमात के इदराक की सलाहियत रखते थे, यानी वो जिन चीज़ों के बारे में फरिश्तों से सवाल किया गया था वो इन चीज़ों पे ताल्लुक़ रखते थे, कि अक्लियात से आपकी इंटेलिजेंस से ताल्लुक़ रखती थी वो चीज़ें, आपके एहसासात से ताल्लुक़ रखती थी वो चीज़ें, यानी कि आपकी फीलिंग, सेंसेशंस, सेंसेस, मुतखयलात, ट्रांसफॉर्मेशंस होती थी उन चीज़ों से ताल्लुक़ रखती थी। तो अब उनको इदराक करने की सलाहियत, उनको अंडरस्टैंड, कॉम्प्रीहेंड, एनालाइज करने की सलाहियत अल्लाह ताला ने आदम अलैहिस्सलाम को अता की थी, और फरिश्तों में सलाहियत नहीं थी, वो तो बज़ाहिर चीज़ें जानते थे, उससे ज़्यादा इल्म नहीं था उनके पास। तो अल्लाह ताला ने आदम अलैहिस्सलाम को सिर्फ चीज़ों के नाम ही नहीं बताए, उनके हकायक़ भी बताए, उनके अंदर की अंडरलाइंग डिटेल्स भी बताएँ, उनके खवास भी बताएं, उनकी प्रॉपर्टीज़ एंड क्वालिटीज़ भी बताएं, उनके नाम भी बताएं, अस्मा भी बताएं, उलूम के कवायद और मुख्तलिफ सनातों के कवानीन भी बताएं, यानी अल्लाह ताला ने प्रिंसिपल्स की तालीम भी दी। अब देखें ना, एक ह्यूमन प्रिंसिपल्स होते हैं, इसी तरह ज़मीन में काम करने के सर्टन प्रिंसिपल्स होते हैं, उन प्रिंसिपल्स के तहत ही आप काम कर सकते हैं। अच्छा, क्योंकि वो लॉज ऑफ फ़िज़िक्स से मुतालिक होते हैं, इसी तरह चीज़ों के मुख्तलिफ सनातों के कवानीन के, भाई ये चीज़ जो है इसको इस्तेमाल किया जाएगा यूँ तो ये यूँ हो जाएगी, ये फला बीज है इसकी यूँ खेती बाड़ी होगी, फला बीज है इसका यूँ दरख्त लगाया जाएगा, फला चीज़ से फला चीज़ हो जाएगी, ये तमाम उलूम अल्लाह ताला ने आदम अलैहिस्सलाम को सिखा दिए, फरिश्ते इससे वाकिफ नहीं थे। भाई जो ज़मीन की नियाबत के लिए तख्लीक़ किया गया, अल्लाह ने उसको ज़मीन की नियाबत का इल्म भी अता फरमाया, इसलिए कहा फरिश्तों से कि भाई अच्छा, अगर तुम समझते हो कि जो तुम्हारे फहम में आई है बात
अगर बात सिर्फ उतनी ही है तो फिर ठीक है, तुम ये आगे की बातें बता दो। कहा भाई हमें तो उतना ही पता है जितना आपने, जितना तूने हमें तालीम दी है। قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم। तो उन्होंने कहा कि परवरदिगार तेरी ज़ात नुक्स पाक है, हमारे पास तो इल्म नहीं है, बस उतना ही है जितना तूने अता किया है, यकीनन तू ही है जो सब कुछ जानने वाला है, कामिल हिकमत वाला है। इससे ज़्यादा तो हम नहीं जानते, हमारा तो इल्म महदूद है, कलील है, मुतारफ़ है हम इस चीज़ के, वी एक्सेप्ट इट कि हमारे पास थोड़ा सा इल्म है, कलील इल्म है, थोड़ा सा इल्म है, तेरे पास इल्म है, तू जानता है, बेशक तू हकीम भी है, तो हिकमत वाला भी है, तो अलीम भी है, तो इल्म वाला भी है। तो फिर अल्लाह ताला ने इन चीज़ों के बारे में आदम अलैहिस्सलाम को बड़ी डिटेल नॉलेज दी, तो इसलिए आदम अलैहिस्सलाम जो है उन्होंने फरिश्तों को वो चीज़ बताई जिसको बताने से वो आजिज थे, और अहलियत खिलाफत से इनके अज़्ज़ को ज़ाहिर करने के लिए इनको हुक्म दिया कि इन चीज़ों के नाम बताओ अगर तुम इस दावे में सच्चे हो कि मासूम होने की वजह से सिर्फ तुम खिलाफत के अहल हो। ये अगर तुम्हारा ख्याल है तो हर चंद के फरिश्तों ने सलातन ये दावा नहीं किया था, लेकिन इसके कलाम से ये दावा मुतरश्शह होता है, इसकी तशरीह निकलती है। तो इसीलिए अल्लाह ताला ने इनकी इस कौल का यहीं पर इख्तिताम कर दिया कि गो कि तुम मासूम हो, पर तुम्हारे सवाल का जवाब तुम्हें मुहैया किया जा रहा है कि क्या वजह है कि तुम्हारे सामने इस चीज़ को रखा गया, और अब जब तुम्हारी आजिज़ी सामने आ गई है, अब तुम इस बात को तस्लीम भी कर चुके हो, तुम्हारे सामने ये बात खुल भी गई है, तो अब अगला जो आया ना वो अब गुरूर का सर तोड़ने वाला हुक्म था कि फरिश्ते उनमें तो गुरूर का मादा नहीं, नफ्स आरी हैं, मासूम हैं, उन्हें हुक्म दिया गया सजदा करने का तो सजदा कर पड़े, इबलीस मुतकब्बिर सजदा नहीं किया उसने, इसलिए अल्लाह ने क्या कहा कि वाइज़ कुलना लिल मलाइकति इस्जुदू लिआदम फसजदू इल्ला इबलीस। और जब हमने फरिश्तों से फरमाया, किसने? अल्लाह ने फरमाया, अथॉरिटी। बाज़ लोग कहते हैं भी अल्लाह ताला ने अपनी ज़ात के लिए प्लूरल का यहाँ पे क्यों इस्तेमाल किया गया, या अथॉरिटी है, आप भी अंग्रेज़ी में वी का लफ्ज़ इस्तेमाल करते हैं अथॉरिटी के लिए, किंग होता है, बादशाह होता है, वी का लफ्ज़ इस्तेमाल करता है, हम उर्दू में कहते हैं हम हुक्म जारी कर रहे हैं, ये ज़बान है, ये लुगत है, तो इसमें अथॉरिटी थी, इसमें हुक्म था। वइज़ कुलना, सिर्फ बात कही नहीं थी, हुक्मन फरमाया था, वइज़ कुलना लिल मलाइकति इस्जुदू लिआदम, जब हुक्म दिया गया कि सजदा करो आदम को, तो सब सजदे में गिर पड़े, इल्ला इबलीस, तो सब फरिश्तों ने सजदा किया मगर इबलीस ने इनकार किया, क्योंकि वहाँ पे उसके नफ्स आड़े आ गया था, उसने इनकार किया, और क्या किया, अब इनकार किया, वस्तकबरा तकब्बुर किया, वकाना मिनल काफिरीन, और काफिर हो गया। इसकी तफसील अगले दर्स में बयान करूँगा, अभी मुख्तसरन ये बताना चाहता हूँ कि अब आप इसी से अंदाज़ा कर लें कि इनकार और तकब्बुर किस रास्ते पर लेके जाता है, और इकरार और सर का झुकना किस रास्ते पे लेके जाता है। फ़ैसला हमारे हाथों में है, इसलिए अल्लाह ताला ने कुरान में क्या फरमाया, भाई तुम्हारे सामने हक को और बातिल को अल्लाह ने वाज़ेह कर दिया है, तुम्हारी मर्ज़ी अब जो रास्ता चुनते हो, फिर ये ना कहना कल करा को कि बताया ना था, फिर अपने किए पर शर्मिंदगी होगी तुम्हें अगर गलत रास्ते पर चुन लिया तुमने, सही रास्ता चुनोगे हिदायत की तरफ आओगे, हक की तरफ आओगे, शर्मिंदगी से बच जाओगे, तुम्हारे चेहरों पे स्याही नहीं होगी, गर्दो गुबार नहीं होगा अगर तुम्हारी चॉइस ठीक थी, सिरात मुस्तकीम पर चलते रहे तो फिर मामला पार हो गया, सिरात मुस्तकीम छोड़ दिया तो फिर यू आर डूम्ड, ख़त्म हो गए तुम। अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर, नहंगो अजदहाओ शेर नर मारा तो क्या मारा, नहंगो अजदहा ओ शेर नर मारा तो क्या मारा, बड़े मोजी को मारा नफ्से अम्मारा को गर मारा। नहंग समझते हैं मगरमच्छ को कहते हैं फारसी में, नहंग अजदहा बड़ा सांप,
यानी मगरमच्छ मार दिए, सांप मार दिए, शेर मार दिए, बड़े बड़े मोजी मार दिए। ये क्या बहादुरी है? असल बहादुरी तो नफ्स को मारना है। पहलवान तो वो है जो बदला लेने की कुदरत रखता हो और माफ़ कर दे। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। फिर हाजिर होऊंगा इंशाअल्लाह ताला किसी और दर्स के साथ आपके सामने। अपनी दुआओं में मुझे याद रखिए। अल्लाह ताला हम सब की मेहनतों को कबूल फरमाए। कमेंट सेक्शन में ज़रूर अपनी राय का इजहार किया कीजिए और इसे आगे भी शेयर कीजिए, लोगों तक पहुँचाइए। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब का बटन दबाएं, बेल के आइकॉन को प्रेस करें ताकि आपको रेगुलर नोटिफिकेशन अपडेट्स मिल सके और आप हमें हमारे लाइव सेशंस में भी ज्वाइन कर सकें। वीडियो पसंद आने की सूरत में लाइक, शेयर और कमेंट करना ना भूलें।